नमस्कार फ्रॉम पिज्जा डाल चावल को आपको स्वागत। आज मुझे शेयर करने को जाऊँगी गोटे मेक्सिकन डिश रेसिपी जोड़ा हूँ चिकेन फहिटास। यहाँ बहुत ही सहजरे बनी था, सो निहाती ये रेसिपी को ट्राई करूँ। इफ यू वांट टू सी दिस रेसिपी इन इंग्लिश देन चेक आउट द आई बटन ऑन द टॉप राइट कॉर्नर। फर्स्ट मुझे 250 ग्राम बोनलेस चिकेन ब्रेस्ट नहीं, एमती स्ट्रिप्स रे काटिकी नहीं। आपको जब मार्केट रे बोनलेस स्ट्रिप्स मिलूँ तो आप किनीपर। एबे बोनलेस स्ट्रिप गुड़ा को गोटे बोल को ट्रांसफर करवा आ सेथिरे दबा गोटे टेबल स्पून छेचा रसुण, आधा टीस्पून लुण, गोटे टीस्पून लंका गुंड, गोटे टीस्पून जीरा गुंड, आधा टीस्पून गोलमरिच गुंड आ आधा लेंबूर रस। एबे सब को भल भाव चिकेन रे गोळेई दबा। एबे एथिरे दबा गोटे टेबल स्पून ऑलिव ऑयल, आपण नॉर्मल तेल भी यूज करि परिबे। ताकू चिकेन सहित भल भाव गोळे की मिनिमम घंटाटे पई मैरिनेट करिया को छाड़ी दबा। एबे गोटे पैन रे गोटे टेबल स्पून ऑलिव ऑयल गरम करिबा, आपण नॉर्मल तेल भी यूज करि परिबे। एबे एथिरे चिकेन पीस गुडा को ऐड करिबा। चिकेन पीस गुडा को 4-5 मिनिट पई लो रो मीडियम फ्लेम रे गोटे साइड रो कुक करिबा। 5 मिनिट पर चिकेन पीस गुड़ा को उल्टे की आर साइड रो 4-5 मिनिट पर कुक करदबा। जेतेबेले जाए चिकेन रो दी साइड रे पोड़ा चिन्ह न आसी सेतेबेले जाए ताको कुक करिवे। मो एठी 15 मिनिट जाए चिकेन को कुक करि नेछि। एबे हम चिकेन भलो से कुक हे गलानी, ताको गोटे बोल रे बाहर करनबा। एबे से सेम पैन रे आ गोटे टेबल स्पून ऑलिव ऑयल दबा। तापर सेथरे दीटा प्याज को हमते लंबा लंबा काटी के दबा। एको गोटे मिनिट पई कुक कला परे एथिरे कैप्सिकम दे दबा। मो एठी दी प्रकार कैप्सिकम देछि, रेड आउ ग्रीन कैप्सिकम। आपण चाहिले येलो कैप्सिकम भी दे परिबे। कैप्सिकम को 2 मिनिट भाजिला परे एथिरे दबा आधा चम्मच लूण आ 1/4 टीस्पून गोलमरिच गुंड। एबे सब को प्याज और कैप्सिकम सहित भलो भाबरे गोळेई दबा। तापर एथिरे हम ग्रिल करथिबा चिकेन पीस गुडा को दे दबा। चिकेन को पियाज और कैप्सिकम सहित भल भाव में मिसई दबा। एबे एथिरे आधा लेंबूर रस दे दबा। एको लास्ट टिके भल भाव में गोळेई दबा। हमर डिलीशियस चिकेन फहिटास एबे रेडी हे गला। एटा बनेबा को बहुत इजी। आपण एको परोटा सहित बा भात सहित भी खाई परिबे, नहले एटा एमती खाली पेट रे भी बहुत भल लागे। तो निहाती रेसिपी को ट्राई करंतु आ मते जणांतु कि केमती लागिला। जदि आपको रेसिपी पसंद आसला देन ये वीडियो को लाइक और शेयर करंतु और मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु। थैंक यू फॉर वाचिंग। गुड बाय।